अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, रनबर रावलपिंडी में खुश आमदीद कहते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और खैर आफियत से होंगे। आजकल आप लोग देख रहे हैं जिस तरह की बहुत तेज़ हवाएं चल रही हैं, ठीक है। और तेज़ हवाएं चलने की वजह से मॉइस्चर का जो है ना इस टाइम बहुत प्रॉब्लम बना हुआ है कि जो मॉइस्चर जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो गया है, ठीक है। और स्पेशली रावलपिंडी इस्लामाबाद की बात करें तो मॉइस्चर इस वक्त जो है ना वो तकरीबन 8 9 10 यहाँ पर जो है वो मॉइस्चर आ गया हुआ है। अब ऐसी सिचुएशन में बर्ड्स के साथ क्या नुकसान होता है जी, आज उस पर रोशनी डालते हैं। तो जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि जी चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ उनको बर वक्त मिलती रहे। तो चलते हैं जी वीडियो की तरफ। और मैंने आज आपको यही बताना था क्योंकि अभी करंट सिचुएशन जो है वो बड़ी अलार्मिंग है। जिन बर्ड्स ने इस वक्त एग ले किए हुए हैं या ब्रीड की हुई है, ठीक है, तो उनके लिए ये बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है क्योंकि मॉइस्चर अगर एक्सपेक्टेड रेट से नीचे आ जाए, 30-40 से नीचे आ जाए, तो वो जो है वो बर्ड्स के लिए बड़ा नुकसानदेह होता है। इसमें होता क्या, जब ये 8-9 पे टेम्परेचर अगर किसी बर्ड ने अंडे दिए हुए हैं तो उन अंडों की ये हालत हो जाती है, ठीक है। और ये हालत होने की वजह ये है कि जी मॉइस्चर बिल्कुल नहीं होता, गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाती है और एग्स जो हैं वो अंदर से सूख जाते हैं। अब बेशक पेड़ ऊपर बैठा रहे, क्योंकि देखें यहाँ पर पानी तो पूरे केज में कहीं पर नहीं है। या तो ये है कि जी आप बड़े से बर्तन में पानी रख दें ताकि बर्ड नहाकर एग्स के ऊपर बैठ जाए, तब वो मॉइस्चर कंट्रोल कर सकता है अपने आप से। लेकिन अगर हम ये छोटा सा बर्तन लगा देंगे तो इसमें तो बर्ड ने नहीं ना घुसना और गीला होकर जो है ना वो अंडों के ऊपर बैठना। तो अभी जो सूरत हाल चल रही है, आप लोगों ने करना क्या कि जी अपने रूम के टेम्परेचर के, जिन लोगों के रूम के अंदर हैं या बंद कमरों में हैं, ठीक है, उसके मॉइस्चर को कंट्रोल करने के लिए टेम्परेचर तो आप कंट्रोल कर सकते हैं बड़ी आसानी से, पंखा चला के, एसी चला के, कूलर चला के भी। इस वक्त मैं आपको दिखाता हूँ कि सुबह जिस टाइम मैं आया हूँ अपने रूम के अंदर, तो ये ठीक है, जिस टाइम मैं अपने रूम के अंदर आया था तो मॉइस्चर जो है वो सिर्फ 8% था, ठीक है। अभी ये 7:56 हो रहे हैं और 18:30 जो है वो इस टाइम 8 बजे जो है वो टेम्परेचर है, ठीक है। और मॉइस्चर जो है वो मैंने 24 पे इसको किस तरीके से लेके हैं वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ कि जी आपने करना क्या है कि सबसे पहले जो है अपने रूम का जो नीचे ज़मीन है उसके ऊपर आपने पानी फेंक देना है, ठीक है। पानी फेंक दे या यहाँ पे कोई कपड़ा बिछा के उसको गीला कर दे ताकि ज़्यादा देर तक रहे, क्योंकि ये तो 10-15 मिनट के बाद सूख जाएगा। तो आप कोशिश करें कि मैंने ये देखे, मैंने बाल्टी के अंदर भी पानी रख दिया हुआ है, ठीक है। आप अपने कमरे के अंदर पानी रखें और जिन पेयर्स ने ब्रीड की हुई है या जिन पेयर ने एग ले किए हुए हैं, ठीक है, उनको आप क्या करें कि इस तरीके से शावर के साथ, ये इस वाले शावर के साथ आपने एक साइड जो है बाहर से इस तरीके से गीली कर देनी है, ठीक है। ये देखें, ये मैंने गीली कर दी हुई है। अब ये गीली करने का मकसद ये है कि जब ये लकड़ी गीली हो जाएगी तो बॉक्स के अंदर का जो टेम्परेचर है वो ऑटोमेटिकली जो है वो मॉइस्चर जो है वो टेम्परेचर भी कंट्रोल हो जाएगा और मॉइस्चर भी जो है वो बर्ड अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर लेगा, ठीक है। आपने इसको बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना, ये ना हो कि जी हर तरफ से पानी बह रहा हो और अंडे ख़राब हो जाएं, ठीक है। कुछ लोग कहते हैं कि जी एग्स के ऊपर जो है वो हल्का सा पानी का शावर कर दें तो उससे भी जो है वो मॉइस्चर कंट्रोल हो जाता है। तो मैं लोगों को यही मशवरा दूंगा कि जो एक्सपर्ट्स नहीं हैं, ठीक है, हत्ता कि हम भी नहीं हैं, तो कोशिश ये करें कि आप जो है वो पानी एग्स के ऊपर डायरेक्ट ना फेंकें। उससे ये है, एक तो पेड़ डिस्टर्ब होने का ख़तरा होता है, आपका अगर पेड़ डर गया, डिस्टर्ब हो गया तो उसने जो है वो एग्स के ऊपर बैठना नहीं है और रिज़ल्ट आपका ख़राब हो जाना, या पानी ज़्यादा आपने फेंक दिया। अब हल्का सा पानी फेंकना होता है एग्स के ऊपर, तो वो वाली मैं रेकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं दूंगा। आपने वो वाला तरीका बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना। ये तरीका सबसे बेस्ट है कि आप अपने बॉक्स की सिर्फ एक साइड जो है वो उसको गीला कर दें और उससे जो है आपका रूम का और बॉक्स का और केज का टेम्परेचर और मॉइस्चर जो है वो कंट्रोल हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, दुआ में याद रखिए। और ये जो सिचुएशन इस टाइम चल रही है इसको हर 6 से 8 घंटे के बाद आपने दोहराना है, ठीक है। आप कोशिश करें, अगर आप जॉब करते हैं तो 8 घंटे के बाद आएँ और फिर कमरे में पानी फेंक दें, तो इंशाल्लाह मैं भी ऐसे ही करूँगा या किसी की ड्यूटी लगाता हूँ और ये मुसलसल करें।
जब तक मॉइस्चर कंट्रोल नहीं हो जाता, क्योंकि अगर मॉइस्चर कंट्रोल नहीं होगा आपके पूरे साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी। एग्स अनफर्टाइल हो जाएंगे, अंदर से सूख जाएंगे या डेड इन शेल हो जाएंगे। ज़्यादा चांसेस डेड इन शेल के होते हैं, तो आपका सारे पूरे साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी। तो थोड़ी सी मेहनत है, कर लें तो इंशाल्लाह आपको अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।